दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल एक्सेंट नॉलेज जंक्शन पे। दोस्तों गर्मियों का सीज़न आ गया है, लेकिन आप एसी चलाने से घबराइए मत, क्योंकि आज का जो टॉपिक है एसी चलाइए दबा के और पैसा रखिए बचा के। क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि हम अपने घर के एसी को सोलर पैनल पे कैसे चला सकते हैं। तो बने रहिए हमारे चैनल पे ये जानने के लिए कि आप सोलर पे एसी चला के पैसा कैसे बचा सकते हैं। दोस्तों आप देख रहे हैं हमारा चैनल EKJ एक्सीलेंट नॉलेज जंक्शन। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ इस बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि इस चैनल पे आने वाला हर वीडियो जल्द से जल्द आपके पास पहुंचे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि आप अपने एसी को, जो घर में एसी लगा हुआ है, उसको सोलर पैनल पे कैसे चला सकते हैं। क्योंकि लोग एसी चलाने से डरते हैं कि एसी चलाने से क्या होगा कि उनका बिल बहुत ज़्यादा आ जाएगा। डरने वाली बात भी है, क्योंकि एसी चलाने से बिल बहुत ज़्यादा आता है, क्योंकि एसी की जो इलेक्ट्रिक कंजम्पशन है, बिजली की कंजम्पशन है, बहुत ज़्यादा है। अगर नॉर्मल एसी की बात करें, अगर नॉर्मल एसी जो घर में लगाया होता है उसका बिल कम से कम हर महीने का 4,000 या 5,000 आता है। हमारे अगर हम पंजाब की बात करते हैं, जो बिल साइकिल है 2 महीने का, तो 2 महीने बाद जो एसी का बिल आता है वो कम से कम 6 से 7,000 आता है। हम एक एवरेज की बात करते हैं कि मान लीजिए किसी का बिल 5,000 का आता है, तो कम से कम साल में से 7 महीने एसी चलता है। क्योंकि एसी के ऊपर भी वो ईयर की बात करते हैं, तो वो उन्होंने 7 मंथ इक्वल टू 1 ईयर करके कैलकुलेट किया होता है। हम मान के चलते हैं कि 7 महीने आपके घर में एसी चलता है। हम मान के चलते हैं कि आपका जो एवरेज बिल है वो 5,000 का है। अब 7 महीने आपके घर का एसी चलता है, तो आपका 1 साल का बिल एवरेज 35,000 बन जाता है। दोस्तों अगर हम 25 साल की बात करें, क्योंकि आप एसी को 1 साल तो चलाओगे नहीं, अगर हम 25 साल की बात करें तो 25 साल में आप सिर्फ एसी का कितना बिल भर दोगे। मेरे हिसाब से जो मैंने कैलकुलेशन की है, 35,000 1 साल का है, तो 25 साल में आप कम से कम 8 या 9 लाख बिजली का बिल भर दोगे सिर्फ एसी का। उसके बाद भी उसका कोई रिटर्न आपको नहीं है, क्योंकि आपने 8 लाख रुपया सिर्फ बिल पे कर दिया है। वो आपका एक बहुत बड़ा एक्सपेंस हो गया है। अगर हम वो 8 लाख ना देके वन टाइम सोलर पे इन्वेस्ट कर दें, तो इस वीडियो में आपको ये भी बताऊंगा कि उस इन्वेस्टमेंट का कॉस्ट कितना है। जितना कॉस्ट मैंने आपको बिल का बताया है उससे तो 1/3 ही रहेगा। 25 साल की बात मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि जो हम सोलर पे इन्वेस्टमेंट करते हैं वो 25 साल की गारंटी कंपनी देती है। 25 साल तक हमें उस पर कुछ पैसा लगाने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए मैंने 25 साल के बिल को सोलर की इन्वेस्टमेंट के साथ कंपेयर किया है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं जो चीज़ें कवर करूँगा उसमें हम क्या क्या कवर करेंगे। हम कौन सा एसी लेंगे, कितने सोलर पैनल लगाएंगे, कौन सा इन्वर्टर लेंगे और कितनी और कौन सी बैटरी लगाएंगे। तो वन बाय वन शुरू करते हैं। दोस्तों इसमें मैं बात करता हूँ एक 1.5 टन इन्वर्टर एसी की। 1.5 टन इन्वर्टर एसी। दोस्तों 1.5 टन इन्वर्टर एसी की बात करें तो वो इन्वर्टर होता है 1800 वाट का। अब हम ये मान के चलते हैं कि आप एसी को दिन में 8 घंटे चलाते हो, पूरे दिन में 4 घंटे दोपहर में और 4 घंटे रात में, 8 घंटे। अब हम इस यहाँ पे एग्जांपल लेके चल रहे हैं। आपका 1.5 टन का इन्वर्टर एसी है, जिसको आप पूरे दिन में 24 घंटे में से 8 घंटे चला रहे हो, 4 घंटे दिन में, 4 घंटे रात में। दोस्तों 4 घंटे में बहुत अच्छी खासी कूलिंग हो जाती है। 4 घंटे चलाने के बाद अगर एसी बंद कर दोगे तो वो 2 घंटे वैसे ही आपका कमरा चिल्ड रहता है। इसी तरह रात को भी 4 घंटे चलाने के बाद बंद कर दोगे तो सुबह तक वो चिल्ड रहेगा। 8 घंटे एसी चलाने से कम आप 12 से 15 घंटे कूलिंग ले सकते हो। तो इसमें हम पहले ये कैलकुलेट करेंगे कि हमारा टोटल है जो वाटेज है, टोटल हमें जो एनर्जी रिक्वायर्ड है वो कितनी है। जैसे कि हमने बताया कि हमारा जो एसी है वो 1800 वाट का है, हम इसको 8 घंटे चला रहे हैं। हम 1800 इंटू 8 करेंगे तो जो निकल के सामने वाटेज आ रहे हैं वो वाट आ रहे हैं 14,400 वाट। 1,000 वाट का 1 किलोवाट होता है, इसलिए हम 14,400 को 1,000 किलोवाट से डिवाइड करते हैं तो किलोवाट पर आवर निकल के आ रहा है 14.4। यानी कि हमारा जो एसी है, 1.5 टन का एसी 8 घंटे चलाने के लिए हमें 14.4 किलोवाट पर आवर का पावर चाहिए। दोस्तों अब बात कर लेते हैं हमारे सोलर पैनल की कि हमें 1.5 टन का एसी चलाने के लिए कितने सोलर पैनल चाहिए। सोलर पैनल कैलकुलेट करने से पहले हमें एक चीज़ जान लेनी चाहिए कि जो हम इन्वर्टर यूज़ करते हैं उस इन्वर्टर की एफिशिएंसी 80% होती है। मतलब अगर कोई कितने भी वाट का इन्वर्टर है वो 100% नहीं देता, वो 80% देता है। इसलिए हम इस 80% को सोलर पैनल कैलकुलेट करने के लिए यूज़ करेंगे। जैसे कि हमने अब निकाला है एक लोड जो आ रहा है 14.4 किलो वाट पर आवर, उसको हम डिवाइड करेंगे
8 आवर्स जिसको हम मल्टीप्लाई करेंगे 0.8 यानी कि 80% एफिशिएंसी ऑफ इन्वर्टर। जैसे कि आप सामने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, हमारे फॉर्मूला है 14.4 kWh डिवाइडेड बाय 8, इसमें 8 और है और इसको बेस को मल्टीप्लाई किया गया है 0.8 से। ये पॉइंट एफिशिएंसी है, एफिशिएंसी ऑफ एन इन्वर्टर। अब जब इसको सोल्व करते हैं तो हमारे सामने निकल के आ रहा है 2.25 kW, यानी कि हमें 2.25 किलोवाट का सोलर पैनल चाहिए हमारे 1.5 टन के इन्वर्टर एसी को चलाने के लिए। ठीक है, लेकिन दोस्तों अब हम घर में सिर्फ एसी तो चलाएंगे नहीं, क्योंकि घर में सिर्फ एसी नहीं होता, हम एसी के अलावा और भी अपने कुछ अप्लायंसेस चलाएंगे, जैसे कि फैन चलाएंगे, एलईडी लाइट जलाएंगे और एलईडी टीवी भी चलाएंगे। अगर हम उन सब के लोड को भी इसमें ऐड करते हैं, हम मान के चलते हैं उस लोड को हम 760 या 800 के अराउंड मान लेते हैं, तो हम इसको राउंड कर देते हैं कि हमें सोलर पैनल और अपने घर के कुछ अप्लायंसेस जो आपको बताए गए हैं उनको चलाने के लिए टोटल 3000 वाट यानी कि 3 किलोवाट का सोलर पैनल लगाना होगा। जो सोलर पैनल प्रोजेक्ट लगाएंगे हम वो 3 किलोवाट का होगा। तो सीधी सी बात ये निकल के आ रही है कि 1.5 टन के एसी को चलाने के लिए विद सम अप्लायंसेस वी नीड टू इंस्टॉल 3 kV सोलर पैनल प्रोजेक्ट। ठीक है दोस्तों, अब नेक्स्ट हम बात करते हैं इन्वर्टर और बैटरीज की। हमें कौन सा इन्वर्टर लगाने चाहिए और कितनी बैटरीज या कौन सी बैटरी लगानी चाहिए। दोस्तों अगर इन्वर्टर की बात करें तो जो इन्वर्टर्स आते हैं वो ज़्यादातर वीए में आते हैं, वॉट में नहीं होते। हमें कैलकुलेशन करनी है वॉट से वीए, यानी कि अभी निकल के आया है जो हम 3000 किलोवाट का हमारा सोलर पैनल लगेगा, तो हमारा जो इन्वर्टर है वो कितने वॉट का या कितने वीए का हम लगाएंगे। अभी हम लेके चलते हैं उसी पॉइंट पे जहाँ पे हमने देखा कि हमारा जो 1.5 टन का एसी है वो 1800 वाट का उसको लोड चाहिए। अब इसमें हम बात करेंगे, एक टर्म आती है पावर फैक्टर। पावर फैक्टर जो एसी के टर्म है उसको लेंगे 0.7, ये पावर फैक्टर हमेशा 0.7 ही होता है। अब 1800 वाट का एसी है उसको हम डिवाइड करेंगे 0.7 पावर फैक्टर से, तो हमारे सामने निकल के आ रहा है कि हमारा जो वीए है, कितने वीए का इन्वर्टर होना चाहिए, वो इन्वर्टर होना चाहिए 2571 वीए। अब ये फिर वही बात आ रही है, ये हम सीधा सीधा ले रहे हैं इन्वर्टर को चलाने के लिए, अपने इन्वर्टर एसी को चलाने के लिए। तो हमने जो कुछ लोड, एडिशनल लोड हमने घर के अप्लायंसेस का ऐड किया है, उसको जब इसमें ऐडअप करते हैं तो हमारा जो इन्वर्टर निकल के आ रहा है वो 3000 वीए का, यानी कि हमें कम से कम 3000 वीए का इन्वर्टर यूज़ करना होगा। ठीक है दोस्तों, अब नेक्स्ट बात करते हैं बैटरीज की। अब आप अगर अपने इन्वर्टर 1.5 टन के एसी को बैटरीज पे चलाते हो तो आपको कितनी बैटरी चाहिए, हम उसी कैलकुलेशन में आते हैं। हमारा जो इन्वर्टर एसी है वो 1800 वाट का है, हम इसको चला रहे हैं 8 घंटे के लिए। तो अभी जब इस फिगर्स को हम इस फॉर्मूले डालेंगे जो अभी स्क्रीन पे देख रहे हो, 1800 × 8 डिवाइडेड बाई 12 से हमने डिवाइड किया है क्योंकि कोई भी बैटरी होती है वो 12 वोल्ट की होती है। अब 1800 वाट को 8 घंटे से मल्टीप्लाई करने के बाद जब हम 12 वोल्ट बैटरी से इसको डिवाइड करते हैं तो सामने निकल के आ रहा है 1200 AH, 1200 एम्पियर पर आवर, यानी कि हमें 1200 एम्पियर चाहिए 1 घंटे के लिए। अब 1200 एम्पियर आ गया तो इसे कितनी बैटरीज आपको लगी, आप वो कैलकुलेट कर सकते हो। 1200 एम्पियर को डिवाइड करेंगे कितनी बैटरीज हैं। अगर आप 200 एम्पियर की बैटरी यूज़ कर रहे हो तो 1200 डिवाइड बाई 200 आपको 6 बैटरी चाहिए। अगर आप 150 एम्पियर की बैटरी यूज़ कर रहे हो तो आपको 8 बैटरीज चाहिए। तो इस हिसाब से आप कैलकुलेट कर सकते हो कि आपको कितनी बैटरीज चाहिए। दोस्तों इस पूरे वीडियो में मैंने आपको ये पूरा टोटली एक्सप्लेन कर दिया है कि आपके 1.5 टन के इन्वर्टर एसी को चलाने के लिए कितना सोलर पैनल का प्रोजेक्ट चाहिए। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर पसंद आया तो लाइक करें, नहीं पसंद आया तो डिसलाइक करें, लेकिन कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर डाल दें कि आपने इसको किस वजह से डिसलाइक किया है, ताकि मैं अपनी वीडियोज़ को और इम्प्रूव कर सकूँ जो आपके अनुसार हों। थैंक यू फ्रेंड्स।